Hello my YouTube channel. Today's new design, मेहंदी design, bridal elements, baby elephant, belly. Easy by easy आप सीख सकते हैं, स्टेप बाय स्टेप सीख सकते हैं। सिर्फ यहाँ और कहाँ, आप डेली मेरे चैनल को देखिए और बताइए मैंने कैसा एक बेबी एलिफेंट बनाया है। अगर आपको अच्छा लगे तो लाइक कमेंट करना मत भूलिएगा और आप ऐसे अच्छे अच्छे कमेंट करिएगा कि मैं और अच्छे वीडियो आपको पहुंचा सकूं और आप जिसे देख सकें घर बैठे आप नए नए मेहंदी सीख सकते हैं। आप घर बैठे क्या नहीं कर सकते हो, नए नए डिजाइन सीख सकते हो, नई नई चीज़ें बना सकते हो। बस यहाँ और कहाँ यूट्यूब चैनल खोलिए और देख लीजिए ढेर सारे मेहंदी डिजाइन। थैंक यू, बाय बाय।